कमेंट आया था कि इसकी एक बार साउंड और दिखा दो इंजन की, तो चालू करते हैं बाइक को। पावर मोड में इसकी साउंड है ना एकदम अलग हो जाती है, बढ़िया साउंड निकल कर आती है पावर मोड में तो। पावर मोड में तो साउंड और भी गजब की आती है। बाकी में नॉर्मल मोड में इतनी नहीं आएगी, पावर मोड में फुल चलेगी ना जब बहुत बढ़िया आवाज़ आती है।